बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। दोस्तों, क्या आप भी सिर्फ 60,000 रुपये इन्वेस्ट करके 22 लाख रुपए कमाना चाहते हैं, वो भी सिर्फ और सिर्फ 1 साल रुपए में? तो मेरी इस वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा। तो कहा जाता है कि पोल्ट्री फार्म दुनिया के कामयाब तरीन बिज़नेस में से एक बिज़नेस है और कहा जाता है कि ये आपकी 8 से 10 गुना इन्वेस्टमेंट वापस लेके देता है आपको, बल्कि इससे भी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आपको प्रॉफिट की सूरत में देता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको साबित करके दूंगा कि कैसे आप इन्वेस्टमेंट को डबल ट्रिपल 8 से 10 गुना प्रॉफिट हासिल कर सकते हैं इसमें। तो मेरी इस वीडियो को आपने एंड तक देखना है और तवज्जो के साथ देखना है। नाजरीन, आज का हमारा बिजनेस आइडिया है पोल्ट्री फार्म का बिजनेस आइडिया। जी हाँ दोस्तों, आप पोल्ट्री फार्म बना के उसमें से लाखों कमा सकते हैं। दोस्तों, कई मुल्क ऐसे हैं जो सिर्फ मुर्गियां पाल के और उनके अंडे बेच के तो लाखों कमा रहे हैं। शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, इसके लिए आपके पास खुली जगह का होना लाजमी है। ये बिज़नेस आइडिया स्पेशली उन लोगों के लिए जो विलेज एरियाज़ में रहते हैं, देहातों में रहते हैं, कस्बों में रहते हैं। वहाँ पर खुले एरियाज़ होते हैं, खुली जगह होती हैं, तो ये काम शहरों में बहुत मुश्किल होता है। ये खुले एरियाज़ का बिज़नेस है जहाँ पे खुले एरियाज़ हों। सबसे पहले आपको खुली जगह चाहिए होगी, कम से कम 1 कनाल की हवेली चाहिए होगी। 1 कनाल में आपने क्या करना है, इसमें 1 कमरा आपको चाहिए होगा। अगर कमरा आपके पास है, आप ये घर में बना सकते हैं बिज़नेस। कमरा आपके पास इजीली कमरे होते हैं, 1 कमरा आप खाली कर लें, 1 हवेली होगी। या अगर आपके पास कमरा नहीं है तो शेड आप बना सकते हैं। शेड की वीडियो बनी हुई है, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आज़ाद भाई ने वो वीडियो बनाई थी, बहुत ही अच्छी वीडियो है। बहुत ही कम पैसों में आप एक शेड बना सकते हैं, तो वो वीडियो भी आप ज़रूर देख लीजिएगा। शेड आपका बन गया, कमरा अगर आपके पास है ठीक, वरना शेड बना लें। और उसमें आपने 1200 चूज़े रखने हैं। कौन से चूज़े रखने हैं? जो गोल्डन मुर्गी होती है ना, गोल्डन, एक निसरी होती है, एक गोल्डन होती है, एक फार्मी होती है। आपने गोल्डन मुर्गी का बच्चा लेना है, छोटा, जो अभी अंडे से निकला हो, जैसे ही छोटा चूज़ा, तो वो आपको 10 से 12, 12 से 14 रुपए में मिल जाएगा। तो हम 12 रुपए का हिसाब लगाते हैं। 12 रुपए का आपने चूज़ा लेना है। 1200 चूज़े तकरीबन आपको 14,500 में रेंट वगैरह मिला के 15,000 में आपको पहुँच पड़ जाएंगे। अब तक की इन्वेस्टमेंट आपकी सिर्फ 15,000 हुई। उसके साथ आपने 2 माह की खुराक ले लेनी है। खुराक कौन सी? वो वाली खुराक भी नहीं लेनी जो वो रिकमेंड करते हैं, उसकी सिर्फ आपने 1 बोरी लेनी है, ताकि वो चूज़े छोटे होंगे, 1-2 दिन 3 दिन उनको वही खुराक डालनी पड़ेगी। वो खुराक ले लें 1 बोरी। उसके बाद 2 बोरी आप गंदम की ले लें। गंदम का आप जाएं मंडी में चले जाएं, वहाँ से 2 बोरियाँ उठा के ले आएं। 2 बोरियां आपने वो ले लेनी है। 1 बोरी आपने बाजरे की लेनी है। और उसके साथ आपने सूखी रोटियां इकट्ठी कर लेनी है। सूखी रोटियां गांव में इजीली मिल जाएंगी आपको, वरना शहर से भी आप ले सकते हैं, कबाड़ खाने से ले सकते हैं किसी से। तो सूखी रोटियां इजीली घरों में से आपको मिल जाएंगी। सूखी रोटियां आपको सस्ते दामों मिलती हैं, इसलिए उनको चक्की पे ले जाके पिसवा लेना है, उनका आटा बनवा लेना है। चूज़े जब आहिस्ता आहिस्ता बड़े होंगे तो वो आटा भी खाते हैं। 10,000 का ये आपका खुराक का खर्चा आ गया। 15,000 के आपके चूज़े आ गए और 5,000 उनका मेडिसिन का रख लेते हैं कि उनको जो वैक्सीन लगती है स्टार्टिंग में 2-3 मरतबा लगानी पड़ती है, वो वैक्सीन आपका 5,000 का वो ख़र्चा हो गया। तो ये कुल मिला के तकरीबन आपका 30,000 रुपये का ख़र्चा होगा। पहले 2 माह के लिए आपकी इन्वेस्टमेंट इतनी होगी। 2 माह बाद जब चूज़ा बड़ा हो जाएगा तो वो खुराक भी ज़्यादा खाएगा। पहले 10,000 2 माह का उनका लिखा था, अब 15,000 1 माह का आप लिख लें। 15,000 की खुराक वो तकरीबन आपकी खाएगा 1 माह की। और खुराक आपने यही देसी खुराक देनी है, वो दूसरी वाली खुराक आप बंद कर देनी है। खुराक आपने देसी खुराक देनी है, यही गंदम लें, बाजरा लें, ज्वार लें, इस तरह की खुराक आपने उनको देनी है। उसके बाद दोस्तों 2 माह आपने उनको खुराक देनी है। आपने उनको खुली हवा में रखना है, खुला छोड़ना है। कोशिश करनी है घर में हल्का फुल्का घास वगैरह उगा लें, ताकि ये चूज़े उसमें बहुत खुश होते हैं, घास खाते हैं, छोटे छोटा वो चुगते हैं। इस तरह का आपने बाहर छोड़नी है, वो खाते हैं, मकोड़े, कीड़ियाँ मकोड़े, ये चीज़ें खाते हैं। तो इस तरह ये बहुत जल्दी बड़े होते हैं। आप अगर इनको कैद करके रख देंगे तो ये उस तरह बड़े नहीं होंगे। खुली हवा में, खुले मैदानों में इनको छोड़ेंगे तो ये बहुत जल्दी बड़े होंगे। इस तरह दोस्तों 4 माह के बाद जब जैसे ही वो 5वें माह में कदम रखेंगे तो आपका चूज़ा तकरीबन जवान हो चुका होगा।
वो अंडे देने के काबिल हो चुका होगा। कोई भी देसी मुर्गी हो, घर की मुर्गी हो, वो 4 माह बाद अंडे देना स्टार्ट कर देती है। 5वें माह में वो अंडों के काबिल हो जाती है। अब 5वें माह जैसे ही कदम रखेंगे चूज़े आपके, तो उनमें से कुछ चूज़े आपके अंडे देने शुरू हो जाएंगे। अगर हम 1200 में से 300 चूज़े भी आपके अंडे देना शुरू कर दें तो 300 के हम अंडों का हिसाब लगाते हैं। 300 डेली के अंडे दें तो तकरीबन 3000 के डेली के अंडे बिकेंगे आपके। 300 अंडे अगर डेली के आपके दें चूज़े तो 300 अगर आप होलसेल रेट पे दें तो एक अंडा 10 रुपये होलसेल रेट पे बिकेगा। वैसे फर्टाइल अंडे ये आपके होंगे, मुर्गों के साथ अंडे होंगे तो ये ज़्यादा कीमती होंगे, ये ज़्यादा महंगे होते हैं। आप OLX का रेट चेक कर सकते हैं फर्टाइल अंडों का। वो आपने खुराक वाले अंडे वो दूसरे होते हैं, वो फर्टाइल नहीं होते। ये फर्टाइल अंडे होते हैं, ज़्यादा ताकतवर होते हैं, इनकी कीमत भी ज़्यादा होती है। होलसेल रेट पे भी अगर आप बेचें तो 10 रुपये का ईज़िली आपका बिक जाएगा। 10 रुपये के हिसाब हम लगाते हैं, ज़्यादा नहीं लगाते। 10 रुपये का हिसाब लगाएं तो 3000 के डेली के आपके अंडे होंगे। इसका आप महीने का ख़र्चा लगाएं तो जैसे ही 5वां माह गुजरेगा, छठा शुरू होगा तो तकरीबन आपका 90,000 रुपये प्रॉफिट बन जाएगा अंडों का। अब 90,000 में से 30,000 की अब और ज़्यादा बड़े हो गए हैं चूज़े, मतलब कि मुर्गियां बन गई हैं, तो अब 30,000 की उनकी खुराक लगा लें। 30,000 की खुराक निकाल लें, 60,000 रुपये आपके बच जाएंगे। अब क्या हुआ, 5 माह जैसे ही मुकम्मल होंगे आपने जो इन्वेस्टमेंट की थी 60,000 रुपये वो आपकी साइड पे निकल आई। अब जो बिज़नेस आपका जाएगा वो बिल्कुल फ्री में जाएगा। इन्वेस्टमेंट जो आपने 60,000 की थी वो आपकी 5 माह बाद निकल आई। चूज़े भी बड़े हो गए, इन्वेस्टमेंट भी निकल आई और आगे और भी आपका प्रॉफिट आना है। अभी अब जो है ना छठे माह में तकरीबन और ज़्यादा मुर्गियां अंडे देने लग जाएंगी तो 50% कर लें। अगर 500 मुर्गियां भी सिर्फ आपके अंडे देना शुरू हो जाती हैं तो एक दिन के तकरीबन 5000 के अंडे आपके बिकेंगे और इस तरह एक महीने के 1.5 लाख रुपए के आपके अंडे बिकेंगे। 1.5 लाख रुपए में 30,000 रुपये आप खुराक के अलहदा कर लें तो 1,20,000 रुपये के ये अंडे आपके बिक जाएंगे। इस तरह दोस्तों 7वें माह में जैसे ही मुर्गियां कदम रखेंगी तो सारी मुर्गियां अंडे देना स्टार्ट कर देंगी। अब अगर 1000 मुर्गी अंडे दे दिन के तो 10 रुपये का अंडा हो तो 10,000 रुपये पर डे का प्रॉफिट बनता है। इस तरह दोस्तों एक माह में 3 लाख रुपए आपका प्रॉफिट बनेगा। 3 लाख अगर 6 माह लगातार आप उसके अंडे बेचें, 6 माह तक इजीली अंडे देती हैं मुर्गियां, 6 माह तक आप अंडे बेचें उनके तो 18 लाख रुपए आपके बन जाते हैं। 18 लाख ये हो गए। अब 6-7 माह बाद मुर्गियां अगर आप बेचना चाह रहे हैं, मुर्गियां भी तो बड़ी हो गई हैं, तो अंडे वाली मुर्गियां तकरीबन 300 से 400 रुपये होलसेल रेट के मुताबिक आपकी बिक जाएंगी। हम 300 का हिसाब लगाते हैं तो 1200 मुर्गी, अगर 1200 ना करें 1000 कर लें, 1000 मुर्गी अगर आपकी 300 के हिसाब से बिके 3 लाख की मुर्गियां आपकी बिक जाएंगी। 3 लाख ये हो गया, 18 लाख वो हो गया, 1,20,000 आपका पहला हो गया, 60,000 वो जो हमने निकाला था वो आपकी इन्वेस्टमेंट हो गई, वो निकल आई, उसको छोड़ दें तो ये तकरीबन 22 लाख समथिंग बनते हैं। तो इस तरह दोस्तों सिर्फ और सिर्फ आप 60,000 रुपये लगा के तो 22 लाख तक आप कमा सकते हैं। इससे ज़्यादा भी प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। ये मैंने सिर्फ आपको 1 साल का बताया है। और एक बात कि आपने ये अंडे और मुर्गियां कब स्टार्ट करनी है, ये आपने अगस्त में लेने हैं। 1 अगस्त को आप अगर चूज़े लें, गर्मियों का सीज़न भी ऑफ हो जाता है, चूज़े मरने का डर भी कम हो जाता है क्योंकि गर्मियों में चूज़े बहुत ज़्यादा मरते हैं, उनको पालना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। चूज़ों को पालना आप याद रखें कि बहुत ज़्यादा मेहनत मांगते हैं। अगर आप 1 अगस्त को चूज़े रखें तो 1 दिसंबर से आपके अंडे आना स्टार्ट हो जाएंगे। अब दिसंबर से लेके मार्च अप्रैल तक आप अंडे बेच सकते हैं और मार्च अप्रैल तक ख़ास सीज़न होता है अंडों का और अंडे महंगे होते हैं, महंगे दामों आपके बिक सकते हैं। जहाँ पर हमने 6 माह का 18 लाख लगाया था वहाँ पर आप 20 से 25 लाख भी कमा सकते हैं अगर सर्दियों का सीज़न हो तो। ये आप पे डिपेंड करता है और मार्केट पे डिपेंड करता है कि मार्केट में अंडों की कितनी डिमांड है। अब अगर आप अगस्त में चूज़े पालेंगे तो इस तरह आपके जो अंडों का सीज़न आएगा, मुर्गियां बनेंगी, वो तकरीबन दिसंबर या जनवरी में आपकी मुर्गियां तैयार हो जाएंगी, अंडे देने के काबिल हो जाएंगी। तो इस तरह दोस्तों आप मुर्गियों के बिज़नेस से लाखों कमा सकते हैं। दोस्तों आपने इस पे अमल करना है। आप घरों में मुर्गियां पालें, बड़े 1200 मुर्गी ना लें, आप 10 मुर्गियां रख लें
आप 20 मुर्गियाँ रख लें। ये आप पे डिपेंड करता है, आप मुर्गियाँ ले लें या चूज़े ले लें। चूज़े ले लें ये ज़्यादा बेहतर है, चूज़े आपको सस्ते पड़ेंगे। अब आप 10 मुर्गियाँ ले लें, उनकी कीमत इकट्ठी आप नोट कर लें, और आप 100 चूज़ा ले लें तो वो एक बराबर पड़ते हैं। 100 चूज़ा आपको सस्ता मिल जाएगा। इस तरह 10 मुर्गियाँ आप लेंगे तो वो आपको महंगी पड़ेंगी। 100 चूज़ा आप ले लें, वो भी 4-5 माह बाद आपकी मुर्गियाँ बन जाएंगी, और 4-5 माह बाद देखते ही देखते गुजर जाते हैं, पता भी नहीं चलता। इस तरह दोस्तों आप मुर्गियाँ पालें, जितनी पाल सकते हैं मुर्गियाँ पालें, और उसमें से आप अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। ज़्यादा पालेंगे तो लाखों में जाएंगे, थोड़ी पालेंगे तो हज़ारों में जाएंगी। इसमें दोस्तों प्रॉफिट ही प्रॉफिट है, नुकसान नहीं है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करना ना भूलिएगा, और अगर अच्छी ना लगी हो तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। और अगर इस हवाले से कोई भी सजेशन देनी हो या कोई भी बात पूछनी हो तो नीचे कमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से नीचे रेड कलर का बटन है, इसको सब्सक्राइब करें, और साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर न्यू आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक पहुँचती रहे। दोस्तों इस तरह की मैं अच्छी वीडियोज़ और मोटिवेशनल वीडियोज़, बिजनेस आइडियाज़ के रिलेटेड वीडियोस, बिजनेस के रिलेटेड और बहुत सारी वीडियोस आपके साथ शेयर करता रहता हूं। तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। विश यू बेस्ट ऑफ लक, सीखते रहें, आगे बढ़ते रहें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।